हेलो गाइस। तो आज हमें रिसीव हुआ है मेरा फेवरेट मैकेनिकल कीबोर्ड जिसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो देखते हैं, दिखाते हैं आपको भी कि कौन सा मंगाया है मैंने। बहुत टाइम से लेने का सोच रहा था मैं, फाइनली अब की बार मंगा ही लिया मैंने सेल में, जिसका कि नॉर्मल प्राइस है 3900 और मुझे वो सेल में पड़ा है मात्र 3500 का। तो ये है वो कीबोर्ड, वायरलेस है, EvoFox Ronin। This is the keyboard. So let's break the seal. तो ये कुछ ऐसी इसकी पैकेजिंग है। सबसे पहले ये कवर, वारंटी कार्ड एंड ये मैनुअल। और ये क्या है पता नहीं। ओहो, ये कीबोर्ड थोड़ा हैवी है नॉर्मल से। एंड ये एक बॉक्स है। कैसे इसके अंदर है 4 स्विच, रेड स्विच है एंड एक टाइप सी टू USB केबल, ब्रेडेड केबल है, मतलब क्वालिटी डी से बहुत अच्छी है इसकी। और ये की एंड स्विच पुलर। ठीक है, अब देखते हैं अपने कीबोर्ड को। ये ऐसा कुछ कीबोर्ड है। साउंड इसकी काफ़ी प्रीमियम है। एंड ये है वॉल्यूम नॉब, प्रेस भी होता है। एंड ये वायरलेस का ऑन ऑफ करने का बटन। एंड ये अलाइनमेंट इसकी 2 लेवल की है। और यहाँ से टाइप सी पोर्ट और ये ब्लूटूथ डोंगल। तो ये ट्राई मोड कनेक्टिविटी के साथ आता है, यानी एक साथ आप 3 डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं। आवाज़ सुनना इसकी। तो बस यही था अनबॉक्सिंग में। एंड ये EvoFox की ब्रांडिंग है यहाँ। बाकी इसके यूज़ कैसे करना है वो मैं देखूँगा, अभी तो वो मुझे भी नहीं पता, क्योंकि ये मेरा अभी तक का फर्स्ट मैकेनिकल कीबोर्ड है। अब तक तो वही मेम्ब्रेन की यूज़ किए हैं और ये उससे काफ़ी हैवी लग रहा है, लगभग 800 850 ग्राम का तो होगा। तो थैंक यू।